I'm so glad she felt I should be a part of this. मैं मेरे को बीच में लगने लगा था Atmika has forgotten me. But I'm so glad that I'm here. And it's her 26th birthday. I hope she keeps growing. And मैं ये नहीं बोलूँगा मेरी उम्र लग जाए ऐसे ऐसे तो नहीं बोलना चाहिए. I mean I don't know whether I'll have a long life or not. But I'm glad I'm here. I met a few friends. So it's a get together for all of us. So it's great. यार अभी तो मैं अभी एंटर किया हूँ तो मेरे लिए अभी पार्टी शुरू हुई है. I'm very excited. Let's see how this turns out. This night should be epic. Night should be hopefully young. Let's see how this turns out. Yeah. Oh, that's great. Congratulations. I've worked with Hashtag Day for quite some time. I think they're very professional. बहुत time to time मेरे को अपने सारे payments मिलते हैं, which is very important because I'm Sindhi and मेरे को अपने payments बहुत important लगते हैं. So I get my payments on time and the fact that they're very professional and also एक friendly bond सी हो गई है. I think it's great working with them and I hope to work with them for a long run. Thank you so much, guys. Have fun. I've come here for Atmika's birthday and let's see what happens. And I just want to say she's a really nice person and a very amazing manager. And I love working with her. And I'm hoping to have really good fun tonight. मैं काफी excited हूँ party के लिए. अभी अभी आई हूँ तो let's see how it goes. Thank you. मैं बहुत जल्दी में आई हूँ सो आई एम नॉट गॉट अ गिफ्ट फॉर हर बट डेफिनेटली आई विल सरप्राइज हर विद समथिंग. थैंक यू. बहुत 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 ज़्यादा खुशी हो रही है. मेरी तो दीदी है, कह रही है पार्टी में बनाया था इनको हमने अपनी दीदी और अभी दीदी है पार्टी में. सो आई एम वेरी हैप्पी एंड शी इज़ वेरी वेरी हम्बल पर्सन. और ऐसे जब मेरे को डर लगता है ना किसी चीज़ के बारे में अपने बारे में तो शी इज़ द फर्स्ट वन आई कॉन्टैक्ट. तो इट फील्स रियली गुड. मैं फुल पावर एंजॉय करने वाला हूँ सबसे ज़्यादा तो. और सरदार है, सरदार तो एंजॉय करते हैं हर जगह एंड यू नो स्माइल फेस के साथ. सो वेरी हैप्पी, लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. एंड बाकी देखो लेट्स गो विद द फ्लो. थैंक यू. So I was representing India for football freestyle and I came in top 12 in the world. And yeah, I've been there for like more than 10 days. So it was a really tough journey and I'm already the two-time national champion. I'm here for Atmika's birthday right now. So I'm more excited for that. Thank you. I wish her all the best and I worked with her on a lot of collaborations and endorsements and I hope to keep working with her. She is a very intelligent and very hard working girl. Aur main ek aur cheez kehna chahunga that she has a lot of potential. So we would love to keep working with her and looking up to all the awesome brands and all those collaborations that she gets for all of us. That's it. So good luck. Ji? जी विकास सर का एक वेब सीरीज़ भी आ रहा है विच इज़ इन कोलाबरेशन विद ऑल बालाजी एंड लॉस्ट बाय प्रोडक्शन विच इज़ कॉल्ड पंच बीट. एंड बस इट्स गोइंग टू बी सुपर्ब, इट्स गोइंग टू बी फैबुलस फन, लॉट ऑफ फन, द शूट्स इन प्रोसेस. सो यू ऑल शुड वेट फॉर इट. दैट्स अबाउट इट फॉर नाउ. आज तक का एक्सपीरियंस अब तक इज़ सुपर्ब क्योंकि हमें इतने ऑब्स्टिकल्स पार करके शूट करना पड़ रहा है बिकॉज ऑफ द रेन्स एंड क्लाइमेट एंड एवरीथिंग, बट द शूट्स फैबुलस. डिफिकल्ट तो नहीं बट चैलेंजिंग ज़रूर. चैलेंजिंग तो है ही बट नॉट डिफिकल्ट बिकॉज अगर तुम पसंद करते हो जो तुम करते हो आई थिंक यू कैन ऑलवेज नेल इट. सो दैट्स सुपर. थैंक यू. थैंक यू.
Who's speaking? No one's speaking. What? Okay, so I'm having a very happy birthday to Atmika, doing a really good job, and it's really good to work with her. She's very sweet. So yeah, I just want to say a very, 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 very best of luck to you, and God bless you. हमने एक ऐड किया था साथ में लाइक मेरा उन्होंने मुझे एक कोलैबोरेशन दिया था सुजुकी का जिसमें वो मेरी फ्रेंड का रोल प्ले कर रही थी तो या इट वाज फन मतलब हम लोग ने साथ में शूट किया वी वेंट फॉर राइड्स एंड साथ में डायलॉग्स वायलॉग्स तो वो एक थोड़ा सा मोमेंट था जहाँ पे हम लोग ने एक दूसरे को लाइक मोमेंट बनाया पार्टी के लिए बहुत एक्साइटेड ऑफ कोर्स बिकॉज आई लव डांसिंग सो या इट्स अ बिग थिंग सो या हैप्पी एक्साइटेड इट्स माई फर्स्ट वो मेरा फर्स्ट ब्रेक था वो मेरा फर्स्ट मूवी था तो ऑब्वियसली इट्स वेरी लाइक इट वॉज माई ड्रीम टाइप कि हाँ यार पहली फिल्म है सलमान खान के साथ तो बहुत ही अच्छा गया बहुत लोगों ने पसंद भी किया एंड या जब आएगा मैं जल्दी बताऊँगी बहुत तारीफ करनी थी क्या तो आशिका तो हमारी फेवरेट आर्टिस्ट है मतलब इसके ये कितनों को बोला है नहीं नहीं अब फर्स्ट टाइम हम लोग आए हैं बोल रहे हैं लड़कियों को सबको बोलता है यार झूठ बोल रहे हैं मीडिया खड़ी तो सामने पूछ लो उनसे मैं जस्ट अभी आया हूँ और मैं आप ही के लिए बोल रहा हूँ बाद में देखूंगी मैं मैं सारे फुटेज भेजूंगी मैं आशिका के लिए आशिका एक्चुअली जितने भी किड आर्टिस्ट हैं मतलब अभी तो बच्ची नहीं है बट टीनेजर है उसमें वन ऑफ माय फेवरेट है जब भी व्हेन एवर वी गिव हर एनीथिंग एक्टिंग से रिलेटेड हो या फिर फैशन से रिलेटेड हो शी इज़ ऑन पॉइंट एवरी टाइम अभी एक हमें अभी एक कैंपेन किया था एंड हर एक्टिंग वॉज ऑन पॉइंट लाइक यूजली हम थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है एक एक्टिंग का बाइट लेने के लिए बट शी वॉज लाइक एक वन टेक शॉट And बहुत मेहनती है बहुत कभी प्रॉब्लम नहीं वेरी वेरी इजी टू वर्क विद लोगों ने हमारा लोगो बहुत कम देखा है हाँ एक्चुअली मैंने सिर्फ नाम देखा है नाम पढ़ा है आ जाओ क्या कहूँ बस इतना कहूँगा कि ये जो हैशटैग ड्रीम एंटरटेनमेंट है वो इस तरह चलते रहे ये दो प्यारे लोग दो स्वीट लोग इनके साथ काम करती रहूँ एंड या बेस्ट ऑफ लक एंड लॉट्स ऑफ लव कोई सवाल मैं यही कहना चाहूँगी कि वेरी रिसेंटली आई मेट आत्मिका एंड तरुण एंड आई विश हर अ वेरी हैप्पी बर्थडे एंड अ लॉट ऑफ सक्सेस फॉर हैशटैग्ड दे वेरी इम्प्रेसिव वेरी हार्ड वर्किंग पीपल एंड आई एम होपिंग टू हैव अ ग्रेट इनिंग्स विद देम थैंक यू सरप्राइज पैकेज के लिए थोड़ा टाइम ही करना पड़ेगा तो आपका सवाल था आई विश हर मेनी मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ दिस डे एंड ऑल द बेस्ट फॉर हर फ्यूचर एंड फॉर हैशटैग हर कंपनी अच्छा उनके लिए एक्चुअली इतने लास्ट मिनट में आई हूँ और कहीं किसी मीटिंग से आई हूँ दैट्स व्हाई आई एम नॉट इवन ड्रेस्ड प्रॉपरली आई एम इन अ वेरी फॉर्मल मीटिंग आउटफिट तो उनके लिए मैं कुछ सरप्राइज ला नहीं पाई okay. तो एक
वेरी अंडरस्टैंडिंग एंड परफेक्ट मैनेजर मटीरियल आई गेस सॉरी आ रहा है बातचीत हो रही है प्रोजेक्ट्स खुद ब खुद डीले होते हैं मतलब मीटिंग्स तो काफ़ी होती है बट व्हाट हैपेंस इज दैट उनके लिए भी प्रोसेस लंबा होता है इंतज़ार का सो इट टेक्स टाइम थैंक यू बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आज शिरकत होके और आत्मिका जी का बर्थडे है पहले तो उनको इनके जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं और हैशटैग का एक साल पूरा हुआ है तो तरुण मेरा भाई है बहुत ही ख़ास मेरा दोस्त है तो मेरी तरफ से तरुण भाई और आत्मिका जी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और इनका ये जो वेंचर है उसके लिए हमारी बहुत दिली शुभकामनाएं हैं इनको और बहुत सक्सेस हो और ऐसे ही ये लोग अच्छा काम करते रहे बस अच्छा अभी तो हम जस्ट पार्टी हार्ड अभी तो हम लोग जस्ट अभी आए हैं अभी तो अंदर जाके लगेगा पता क्या है तो हम पूरे पार्टी के मूड में ही आए हैं तो लेट्स सी अंदर जाके क्या होता है हाँ जी अभी एक मनमर्जिया मूवी जो आ रही है नई अभिषेक बच्चन जी की तापसी पन्नू जी की और विकी कौशल जी की उसमें मेरे दो गाने आए हैं अभी तो उसमें से एक गाना मैं थोड़ा सा सुनाता हूँ काला ना सफेद है काला ना सफेद है इश्क दा रंग यारा ग्रे वाला से हो जमाना है बदला मोहब्बत भी बदली किसे पिटे वर्जन मारो अपडे हो थैंक यू राजा कम यू नो हर कोई जो आप लोग देखते हैं स्क्रीन पर या इंस्टाग्राम पर सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं वो इतना सारा काम कर रहे होते हैं उनके पीछे ना वो सब जो काम हो रहा होता है उनको सेलिब्रिटी बना रहे होते हैं उनके पीछे बहुत सारे लोग होते हैं और हमारे हम जो लोग यहाँ आ रहे हैं उनके पीछे ना वो हेल्प करने वाली वो जो इंसान है उसका नाम है आत्मिका और जो कंपनी आप देख रहे हैं वो हमें बहुत बहुत हेल्प करती है इस तरह से बिल्ड करने में जो आप हमें देख पाते हैं तो आई थिंक ये टाइम में सेलिब्रेट करने का अपनी उस टीम का जो कि हमारे साथ इतनी मेहनत करती है और इतना ज़्यादा दिन रात लगाकर हमारे इतने नखरे सहती है हम लोग बहुत परेशान करते हैं आत्मिका और तरुण दोनों को पर आई एम सो ग्लैड उनका एक साल कंप्लीट हो रहा है एंड इट्स आई रियली होप दैट दे आर गोइंग टू डू सो वेल बिकॉज इट्स सो हार्ड वर्क या फेवरेट मेमोरी है कि हमें से मैं बताऊंगा नहीं कौन है मैं हूँ ये है या कोई और है वो हमें ना एक पोस्ट डालना था इंस्टाग्राम का और उसके लिए बेचारे सुबह 3 बजे से लेकर नेक्स्ट चार बजे दोपहर तक बेचारे भाग रहे थे जस्ट टू मेक श्योर द क्लाइंट इज़ हैप्पी मेक श्योर दैट द पोस्ट इज़ गोइंग ऑन टाइम सो आई थिंक दैट होल भागा दौड़ी इज़ वन ऑफ माई मोस्ट फनीएस्ट मेमोरी ऑफ देम सो आई थिंक दैट जस्ट डिफाइंस देम बोथ तरुण एंड आत्मिका एक्सट्रीमली हार्ड वर्क मैं बिल्कुल जो इन्होंने कहा मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ जो हम लोग काम करते हैं कैमरा के आगे लेकिन कैमरा के पीछे जो हमें सुंदर दिखाते हैं और हमें अच्छे अच्छे कपड़े देते हैं वो डेफिनेटली द क्रेडिट गोज़ टू देम एंड सुंदरता तो उसके मॉम डैड की है देन यहाँ पर लेकिन इसको मेंटेन करने के लिए जितने कनेक्शन आते हैं वो हमें हैशटैग देता है तो बहुत मज़ा आता है
हाँ जी जानना या वेब सीरीज पे बहुत मेहनत चल रही है, उसका नाम है पंचबीट। बहुत अच्छे अच्छे लोग उसमें काम कर रहे हैं, देर इज निकी अनेजा, देर इज समीर सोनी, देर इज सिद्धार्थ शर्मा, प्रियांक शर्मा, हर्षिता, खुशी जोशी, एंड लॉट ऑफ पीपल हु आर गेटिंग लॉन्च ऑन द वेब सीरीज। तो बहुत मजा आने वाला है। आई थिंक अभी एकता ने एक इंस्टा स्टोरी डाली थी, ऑल्दो वो डालनी नहीं थी, लविंग इट। सो आई एम सो हैप्पी दैट एवरीवन इज एंजॉयिंग एंड लाइकिंग जो हम बना रहे हैं। अभी जो आगे जाके पता चलेगा जिस तरह का अभी हमारा आउटडोर होना बाकी है, सो लॉट ऑफ एक्साइटमेंट, अगेन हार्ड वर्क। किसी भी काम में बिना हार्ड वर्क के तो कुछ चलता है नहीं, सो आई थिंक दैट्स वेरी वी आर। यार मैं तो क्या ही एक्साइटेड हूँ, मैं तो इस समय बड़ा हैप्पी हूँ बाकी लोगों के लिए जो जाएंगे बिग बॉस में इस साल, और बड़ा मज़ा आएगा उनको भी। हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं अपनी चीज़ों में करने में, पर हाँ देखने में बहुत मज़ा आएगा कि इस साल कितना इंजॉय करेगी पूरी इंडिया की पब्लिक अबाउट हु विल बी इन द बिग बॉस हाउस। इसके अलावा कुछ कपल्स, काफ़ी कपल्स भी जाएंगे इसमें, ये फर्स्ट टाइम होगा, तो ड्रामा ज़्यादा बढ़ेगा कि क्या होगा इसमें, थोड़ा बताइए। बढ़ेगा ही ड्रामा, आप सोचिए ना, मैं और प्रियांक फ्रेंड्स थे, केवल फ्रेंड्स। जब हम शो में गए तो ऐसे पागल हो गए थे, समझ नहीं पा रहे थे। आप सोचो माँ बेटा की जोड़ी जाएंगे और वो अलग अलग टीम में होंगे, तो माँ जीतेगी या बेटा जीतेगा, जो भी हारेगा दूसरे को इश्यू होने वाली है। तो आई थिंक एवरी सिंगल जोड़ी जो जा रहा है बहुत सोच समझ के जाए, प्लान करके जाए, समझे। तो कहीं ना कहीं रिश्तों में दरार आ सकती है, पर आप ये सोचिए ना, रिश्ते मजबूत भी तो होंगे ना। आपको एक इश्यू से जब रिश्ते गुजरते हैं तो और मजबूत होते हैं, जो रिश्ते बिखर जाते हैं वो अच्छे, कहीं ना कहीं तालमेल में इशू रहा होगा, तो बहुत मज़ा आने वाला है। दैट्स व्हाट इट इज़ ऑल अबाउट, इट इज़ ऑलवेज अबाउट बिग बॉस इज अबाउट रिश्तों के बारे में, आप कैसे हैंडल करते हैं चीज़ें। क्या चीज़ यार, फैंस को मैं एक ही चीज़ बोलता हूँ हमेशा, प्लीज़ कीप लविंग बिकॉज योर लव गिव्स मी अ लॉट ऑफ स्ट्रेंथ। थैंक यू सो मच लॉट सोल्स। I think it's always nice when it's a threesome. No pun intended, but yeah, it's always a good thing, and I'm super excited for the birthday party and the launch and everything. Thank you. And all the best to everyone, and I hope for the best. आई एम लाइक प्रीटी एक्साइटेड, आई वॉज वेरी नर्वस कि पता नहीं कैसे जाएगा कैसे नहीं, बट एक होता है फेथ, एंड देन पीपल हैव बीन वेरी सपोर्टिव, यू गाइज हैव बीन वेरी सपोर्टिव, आप लोग के भरोसे से ही मैं आगे चली हूँ और आप ही लोग मेरे लिए करोगे, सो थैंक यू सो मच। मैं काफ़ी लेट आई हूँ, मैंने काफ़ी पार्टी मिस कर दी है, बट आई एम एक्चुअली ईगली वेटिंग टू गो इनसाइड एंड जस्ट जंप ऑन द केक। I'm very hungry. And I'm quite excited. I'm excited to meet all my friends and catch up with them. And I think these events are a place jahan hum sabse ek mil lete hain. Otherwise everyone's so busy in their lives, you don't really get time to catch up. So I actually wait for events like these taki you know sabse thoda milna julna ho jaye. मैं बिल्कुल पार्टीज नहीं करती, मैं बहुत बोरिंग हूँ, बट आई मीन इफ आई हैव टू देन आई वुड प्रेफर अ वेरी रिलैक्स लाउंजी काइंड ऑफ अ पार्टी। आई डोंट थिंक आई कैन गो आउट क्लबिंग और एनीथिंग, बट या समथिंग लाइक दिस इज अ गुड सीन, लाइक बर्थडे पार्टी, यू नो एवरीबडी, एंड यू नो इट्स आई लाइक प्लेसेज वेर आई नो पीपल, सो इट्स ऑलवेज नाइस। सॉरी मैं क्या टिप्स दूँ, आई थिंक शी इज़ परफेक्ट इन एवरी वे। थैंक यू सो मच, थैंक यू।